हेलो गाइस, अगर किसी को वाइट बिल्ली चाहिए तो हमसे संपर्क करें। कम से कम प्राइस में मिल जाएगा आपको। देखिए वाइट बिल्ली यहाँ पे है, दिखा यार। वाइट बिल्ली देखिए यहाँ पे है। गाइस किसी को चाहिए तो बताइए आप। कम से कम प्राइस में कितना का, मतलब कितने खरीदे थे? आधा आधा हम दे देंगे। आधा दाम में दे देगा बंदा। कितने का लिए थे? 2,500 का। चलिए हो गया, कोई बात नहीं। 500-600 रुपया दे दीजिए, ले लीजिए आप वाइट बिल्ली। किसी को चाहिए संपर्क कीजिए। वाइट बिल्ली है, 500-600 रुपये में मिल जाएगा। छोटी अभी बच्ची है, बहुत शरारती है, इसकी वजह से बंदा बेच रहा है। किसी को चाहिए ले लीजिए। कहाँ भागा लूँ।